नमस्कार। हिचकी को बंद करने के लिए धन्वंतरि सफल सिद्धि योगांक में यह प्रयोग दिया गया है। यदि आपकी कैसी भी हिचकी है जो सामान्य औषधि लेने या जल पीने से दूर नहीं हो रही है, वह हिचकी भी इस उपाय से दूर हो जाएगी। एक मुट्ठी मुरमुरे या परवल लेकर उन्हें जरा दरोड़कर अधकुटा कर लें, मतलब उसके, और 2.5 तोले पानी में भिगो देना है और उसी में 2 तोले बर्फ भी डाल देना है। 1 घंटे बाद उसका पानी निथाल लेना है और 15-15 मिनट के बाद एक एक चम्मच मरीज को पिलाना है, चाहे जैसी भयंकर हिचकी क्यों ना हो। इससे फौरन बंद हो जाती है। यह प्रयोग जादू के समान असर करता है और कभी निष्फल नहीं जाता है।